आज आपको मैं मुकुल की सुपर बाइक दिखाने वाला हूँ। तो हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है फिर से मेरे एक नए व्लॉग में। तो आज संडे, आज फिर दोबारा संडे 2 हफ्ते बाद जा रहे हैं शायद मेरे हिसाब से। और ये तो भाई क्योंकि बाइक की बाइक आ ही नहीं रही इतनी मेरी बाइक नहीं आ रही, पता नहीं। पर हाँ, नेक्स्ट व्लॉग हो सकता है कि हमारी बाइक आ जाए। इसकी न्यू बाइक आ रही है। वैसे देखते हैं कौन सी ले रहा है ये। हाँ, वो तो आपके लिए सरप्राइज़ है, आपको चल जाएगा नेक्स्ट व्लॉग में। पर देखो, मैं नहा चुका हूँ, पर लगने नहाया वो, ये नहाया ही नहीं है। ये नहाएगा अभी। अभी घर जाके मैं अपने नहा के आऊँगा, फिर धनो लेके आएंगे। भाई का 11 भाई लेके आया है अभी नहीं, कल लेके आया था। हाँ, कल लेके आए थे। इसका भी ब्लॉग बना देंगे अगर आप कमेंट करोगे तो। नहीं बना देंगे ना। तो मिलते हैं आपको सीधा राइड में। बाय। तो वो गाइड करते हैं सबको। वो भी ब्लॉगिंग करता है। ये साइलेंट है मेरे। ये इधर कहाँ जाते हैं सारे? ये केएम की कुंडली मारने सर आएंगे। ये साइलेंट है मेरे। आज आपको मैं मुकुल की सुपर बाइक दिखाने वाला हूँ। मुकुल दिखाइए अपनी सुपर बाइक। ये रही मुकुल की बस कर ज़्यादा मत कर। ये एक आया दूसरा।
400 ये आगे डायरेक्शन। ये BMW की अफ्रीकन बेस